हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ बच्चों की छाती की मालिश। जैसे बच्चों की नोज़ी मतलब सांस नहीं आ पाता उसे सोते टाइम, या फिर बहुत ज़्यादा खड़खड़ रहती है, तो इस वो बताने वाली हूँ। अगर हम बच्चों की पसली की मालिश कर देते हैं तो उन्हें काफ़ी बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। तो ये है कटोरी में मैंने जो ये लिया है डालडा घी। डालडा घी मैंने थोड़ा सा ही मंगाया था, क्योंकि डालडा घी तो पता ही हो कोई खाता ही नहीं है। तो डालडा घी रखा हुआ है इसमें कटोरी में। अब ये मैंने लिया है इसमें कपूर। इसमें कपूर की 2-3 ये डाल देंगे हम। इन्हें अच्छे से पहले पीस लेंगे। मैंने ये अदरक कूटने वाले से ही मूसली से ही पीस लिया था, स्लिप पे रख के। अब मैंने 2-3 मिनट इसकी ओपन कर लिए हैं, तो अब मैं इन्हें पीस लूँगी। अगर हम इन्हें बच्चों की सुबह शाम दोनों टाइम छठी क्योंकि इनकी मालिश करते हैं तो काफ़ी अच्छा रहता है। इससे बच्चे का जो काफ़ी घर जो ये सांस नहीं आ पाता ना, तो इससे वो या तो फ्रेश में या ऐसे ही इजीली निकल जाता है। और उसे बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं कि मतलब उसे खड़खड़ और सोने में जो प्रॉब्लम आती है वो नहीं आती। और एक जो हम सिरप वगैरह देते हैं, ये करते हैं, तो काफ़ी मतलब देते हैं, फिर 2-3 दिन में ऐसे हो जाता है। सर्दी सर्दी तो ऐसा ही रहता है बच्चों के साथ। तो मैं सर्दी सर्दी ये काफ़ी सारा बना के रख लेती हूँ 2 वीक तक कम से कम। और मैं ये ख़त्म होने के बाद फिर बना लेती हूँ। मैं कभी बच्चों के बाहर से मार्केट से विक्स वगैरह या अमृतांजन ये सब नहीं मंगाती हूँ। मैं बच्चों के लिए यही बना के उसका यूज़ करती हूँ। और पसली पे सुबह नहाने के बाद उसे अच्छे से मालिश कर देती हूँ। और शाम के टाइम सोने से पहले एक बार फिर पसली और कमर की रीढ़ की हड्डी से लेके ज़रूर मालिश करें। रीढ़ की हड्डी से मालिश करने से बच्चों के जो धसका होता है ना, धसके वाली प्रॉब्लम वो नहीं रहती। अब हमने कपूर इसमें मिक्स कर लिया है और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे अब इंडक्शन पे रख दिया मैंने, ये इंडक्शन पे रखेंगे और इसे काफ़ी पिघलने देंगे। काफ़ी पिघलने के बाद इसे पिघलने के बाद हम डिब्बी में भर के रख देंगे। आप इस टिप्स को आजमा के देखिएगा। अगर हमारी रेमेडी आपको अच्छी लगी है, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारी नई नई वीडियोस देखने के लिए वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। और ये करके ज़रूर देखिएगा और हमें बताइएगा बच्चे को क्या रिलीफ मिला है या नहीं। अगर ये थोड़ा घरेलू उपाय है, पर इससे आराम ज़रूर मिलता है बच्चों को। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता। चाहे तो हम इसे टांगों की भी, जो हमारे बच्चों की टांगें होती हैं उनमें पेन रहता है ना, लेग पेन रहता है, तो उनकी भी मालिश कर सकते हैं। तो काफ़ी बेनिफिट्स होते हैं इसके। और हम इसे पिघलने पर ही डिब्बी में भर के रखें। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसे डिब्बी में भर के रख देंगे। डिब्बी में भर के रखने के बाद हम इसका यूज़ करेंगे बच्चों के लिए सुबह शाम।